हेलो एवरीवन, वेलकम बैक आवर टू न्यू व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है मेरे देखने वाले जहाँ भी रहे हमेशा खुश और आबाद रहे। इसी दुआ के साथ अपने आज का व्लॉग करते हैं आगाज़ जी छत के ऊपर ही आके किया है। क्या प्यारा मौसम बना हुआ ना जी, माशाल्लाह से बारिश का मौसम है। माह रमज़ान का आज 24वां रोज़ा भी है अल्हम्दुलिल्लाह से। माह रमज़ान भी जाने वाला है खैर से। यह देखिए मौसम जी माशाल्लाह से बदल वाह जी वाह, वाह जी वाह। जो कि जी अभी टाइम हो रहा है 2:18। अल्हम्दुलिल्लाह से नमाज़ भी अदा कर लिया मैंने। कल से वापस आया था 12:30 बजे। फिर आया हूँ, फ्रेश हुआ, नमाज़ अदा किया, फिर आके जी मैंने व्लॉग स्टार्ट किया है। अभी चलते हैं घर का काम पूछते हैं, जो काम करना है वो करते हैं। फिर आप चलते हैं न्यू घर भी अपडेट देनी है वो भी देते हैं। आज थोड़ी सी ड्राइव भी करेंगे गाड़ी की। भाई थोड़ा आप खुद टूर लगाने गए हैं, फिर मुझे ले जाएंगे। अगर जल्दी आ जाएं, अगर आपको पता है मैंने जाना होता अफ्तारी करवाने के लिए, अगर उससे पहले आ गए तो ड्राइव ऑन कैमरा तो जी फिर नहीं तो रात को मैं व्लॉग मुश्किल ही बनाता हूँ, आपको पता है। तो अभी नीचे चलते हैं, देखते हैं क्या सूरत है हाल है, क्या कुछ लेना है। जैसे भाई मैं दूसरे घर में आया हूँ, डायरेक्ट ऊपर आ गया हूँ, तो नीचे चलते हैं अभी। जो कि जी बाहर आ गया हूँ, शहजादी भी बाहर हमारी आ गई, अच्छी प्यारी सी मौसम अच्छा बन गया। हाँ जी माशा से प्यारा मौसम बना हुआ है। इस तबीयत कैसी शहजादी की? अब सही है माशाल्लाह। चलो माशाल्लाह से जी चलते हैं जी। अभी न्यू घर पहुंच के ही आपको अपडेट देते हैं कहाँ तक काम पहुंच गए हैं। न्यू घर देते हैं आपको अपडेट यहाँ की जी, कहाँ तक काम पहुंचा हुआ है जी। माशाल्लाह से देखें जी, इसकी भी भराई हो गई है, फाइनल होने वाली है। सही फ्रेंड गए फाइनल ठीक है उत्ते वही हाली। अच्छा जी, आज अभी वहाँ तक ऊपर जाने हैं। आज जी हमारे साथ साहब उर्दू में बात कर रहे हैं। वाह जी वाह, वाह जी वाह, क्या बात है सर। दिखाते हैं शटरे का। इसके ऊपर जो है ना पलाई डालनी है, बाकी फाइनल हो गया। ये जी माशाल्लाह से सीढ़ी की जो है ना कल भराई करेंगे, स्टेप बनाएंगे। अच्छा जी, ये यहाँ से जाके किधर जाएगी फिर? इधर जाएगी, इधर इस साइड पे, मगरब साइड में। हाँ। इधर जाएगी जी। वाह जी, नीम पे खत्म हो जाएगा। ठीक है जी। अभी तक जी आपको नक्शे का समझ नहीं आएगा तो आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह पूरा घर होम टूर सारे दिखाएंगे जी। ये भी फाइनल है, ये कल मैंने आपको दिखाया था व्लॉग वाले में। ये भी फाइनल हो चुका है, मतलब बिल्कुल फाइनल है। और जो ये नहीं पड़ी हुई पलाई पे, इसे क्या कहते हैं, ये इस तरह से जो ये चीज़ें हैं ये ऊपर आएंगी, फिर ये फाइनल हो जाएगा। तीसरा कमरा जो है जी, ये जी फाइनल। वाह जी वाह, माशाल्लाह जी। ये जी सीढ़ी भी है फाइनल। यहाँ से जाएगी सीढ़ी, इस तरफ ऊपर चली जाएगी, वहाँ पे जाके ख़त्म हो जाएगी जी। ओए होए होए जी, ये देखो आज माशाल्लाह से ना मौसम भी खूबसूरत बना हुआ है। ये देखो। अच्छा जी, भैया जी तो आ गए हैं गाड़ी लेके, सामने गाड़ी खड़ी है, मगर अब मेरे पास टाइम नहीं है ड्राइव करने का। आप सोच रहे होंगे हाँ जी। ओके चलो अंदर शूज़ पहन शाबाश। अच्छा जी, ओके। अच्छा जी, अब मेरे पास टाइम नहीं है ड्राइव करने का, आपके भाई के पास। आप भी सोच रहे होंगे जी इसकी इतनी क्या मसरूफियात है जो कि ड्राइव ही नहीं कर रहा। जी काम करने हैं घर के, अभी जाना। मैंने मैसेज किया है कॉल किया कि जल्दी घर आओ, और जो सब्ज़ी लेनी है सालन के लिए इफ्तारी में बनाना है वो लेके दो, और कुछ और भी काम है, कागजात वगैरह कुछ ऐसे तो वो भी करते हैं। अंदर चलते हैं, पता करते हैं क्या लेना है जी। मौसम या धूप फिर से निकल रही है। वाह जी वाह, वाह जी वाह। क्या हुआ है? ओके ओए इसकी देखिए वापस दे। क्या कर रहे हो? अच्छा जी, आप ये भी सोचते होंगे ये गाड़ी किसकी है और कहाँ से आई है। माशाल्लाह से ऑलरेडी इनके पास तीन गाड़ियाँ हैं, चौथी गाड़ी क्या ज़रूरत ही ले ली है। ये गाड़ी खड़ी है ना, ये जो क्या है मेरे भाई के दोस्त की, उनकी है, ये इसीलिए कि आई हैं। ये छोटी गाड़ी, इस पर बंदा आसानी से ड्राइव कर लेता, और कच्चा बंदा है ना भाई मेरा, मतलब निशान भाई जो सऊदी अरब से वापसी आए हैं, तो वो अपना मतलब कि हाथ मजबूत कर रहे हैं और मुझे भी ड्राइव सिखा रहे हैं। मुझे भी ड्राइव का तरीका नहीं आता, तो मैंने भी इसी भी सीखनी है। हम चेक करें, देखें। ओए नीचे गिर जाएगा, चल अंदर, और चले ऊपर आओ, उस साइड से ऊपर आओ। वो देखो गाड़ी पड़ी। जी घर आ गया हूँ, बिल्कुल टेक लगे बैठ गया हूँ, थकावट हो गया ना रोज़े से, अभी से रोज़ा लगना शुरू हो गया। एक मिनट चुप करो, व्लॉग बनाने दो। ओके अम्मी जान सामने बैठी हैं, इनसे पूछते हैं क्या लेना, आज खाने में क्या बनाना है। अम्मी जान क्या कीना है ते बिया नाल क्या होती? बस कल मुर्गी पकसी
अच्छा जी स्वांजना ते मुर्गी सरकार पकनी है जो सराय की होगा उसको समझ आ जाएगी, जो उर्दू है उसको भी समझ आ जाएगी। हाँ जी तो चलते हैं लेते हैं जो सामान लेना है। टाइम काफ़ी ओवर हो रहा है टाइम जी। ओके ओके ले आऊँगा ओके सबकी ले आऊँगा। टाइम जी 3:39 हो रहे हैं, 5 बजे जाना होता है उधर अफ्तारी पे। तो जी जो भी सीना के साथ शेयर करते हैं जल्दी में जाते हैं। अच्छा जी आज जो कि हमारे ना वो जो बजरी वगैरह होती है ना उसका आना है ट्रक, तो यहाँ पे ही उतरवाएंगे। क्या ज़्यादा डाला हमने, ठीक है ठीक है चलो ठीक है जी ओके जी। क्योंकि ना थोड़े ही दिनों में ये काम बिल्कुल जो छत वाला है फाइनल हो जाएगा, तो मशीनरी आएगी तो बजरी वगैरह ना इस जगह पे ही उतरवाएंगे। गुड मॉर्निंग हो गया डे 2। कल उधर से अफ्तारी करवा गया था, थक गया था काफ़ी ज़्यादा तो व्लॉग मैं नहीं बना सका था। अच्छा जी आपको एक चीज़ और दिखाऊं जो कि हमारे शहजादों ने बहुत ही मतलब कि पूरा हालत कर दिया बाइक की। पहले जी ये बाइक है ना जो बड़े भाई वाली, इसका ये देखिए सारा तोड़ दिया, ये चीज़ टूट गया सारे। और जो मेरी बाइक थी ये वाली, ये 5 ही खड़ी है। जो तीसरी हमारी बाइक है ना ये वाली 125, इसकी चाबी गुम हो गया, इससे ज़्यादा ने चाबी गुम कर दिया है। चाचू पता चाबी कहाँ पे है? ये चाबी नहीं बता रहा, किसी जगह पे कभी कहता किसी जगह पे, अभी तक नहीं मिली, कल से ढूंढने लगे हैं। और जी शहजादा भी आ गया हमारा। चाचू चाबी का पता है आपको? इसने गुम की है। चलो चलते हैं जी, अभी दूध भी उठाना है, दूध उठाते हैं फिर उसके बाद आपको वहीं पे एक ही व्लॉग में 2 दफ़ा अपडेट दे देते हैं घर की। अच्छा जी अभी न्यू घर तो आ गया हूँ, छत पे ऊपर आ गया हूँ। ये देखें जी माशाल्लाह से काम तो फाइनल है और जी काम नीचे भी जारी है, ये देखें जी। तो चढ़ तो आया हूँ ये जगह, अब नीचे उतरने में डर लग रहा है तो नीचे भी उतरते हैं कैमरा बंद करके। होए व्यू देखें जी माशाल्लाह से यहाँ का। ये फिरदौस भाई ना अभी आए हैं देखने के लिए घर का काम कैसे हो रहा है। अच्छा जी अभी कोई टाइम हो रहा है दिन के 2 बजे का, सारे काम काज करके फिर वहीं पे न्यू घर पे आ गया हूँ, जो कि ना अभी ना सीढ़ी का काम शुरू होने वाला है, ये भी फाइनल हो जाएगी। अच्छा जी कुछ बंदे ये भी पूछ रहे थे, मुझसे इतराज़ कर रहे थे कि जो आपकी भांजी है वो फिरोज़ भाई के व्लॉग में नहीं आती, वहाँ पे उनका पर्दा है मगर आपके व्लॉग में कोई पर्दा नहीं है। तो मगर भाई देखें इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, किसी को मना नहीं किया आप व्लॉग बनाएं या ना बनाएं, किसी को मना नहीं है, जो बनाना चाहता है वो बना लेते हैं। देखिए मुझे सीधी सी बात, अगर मना करते हैं मुझे भी मना करते हैं भाई आप भी व्लॉग ना बनाओ, हमने उनको मना किया हुआ है। फिरदौस भाई किसी को वही मना नहीं करते कि व्लॉग ना बनाओ, वो खुद नहीं बनाते तो ये अलग बात है। तो जी व्लॉग कल से स्टार्ट किया हुआ है, यहीं पे करते हैं एंड। जाता हूँ फ्रेश होता हूँ, हालत देखें काफ़ी सारी ख़राब हो चुकी है, नमाज का टाइम भी हो गया है। तो आज कोई इरादा बन रहा है जी कोई रेस्टोरेंट पे जाने का फैमिली वालों का, अगर वो भी सीन होगा तो इंशाल्लाह वो भी कल व्लॉग आ जाएगा। फिर मिलते हैं कल ताज़ा फ्रेश व्लॉग के साथ, तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखें, हमें रखें दुआ में याद। ओके जी अल्लाह हाफिज़।